हाय दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे अगले वॉवल के साउंड। वो है लेटर ई के साउंड। ई के दो साउंड्स होते हैं। पहला साउंड होता है एह, जैसे ई फॉर एलिफेंट, ई फॉर एग। अब दूसरा साउंड सुनते हैं। ई का दूसरा साउंड होता है ई, जैसे ई फॉर ईगल, ई फॉर इंग्लिश। चलो दोनों साउंड्स एक साथ सुनते हैं। ए जैसे एलिफेंट, ई जैसे ईगल। बहुत अच्छा। आज हमने सीखा लेटर ई के दोनों साउंड्स, ए और ई। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे लेटर आई। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए कीप अपस्किलिंग, कीप ग्रोइंग। बाय।